बदलते हुए मौसम में सर्दी खांसी तो लगा ही रहता है, बच्चों से लेकर बड़ों तक ये तो होता ही है। इसलिए मैं आज घर में बना रही हूँ एक होममेड कफ सिरप, जिसे पीकर आपकी सर्दी खांसी हो जाएगा तुरंत ही छूमंतर। जैसा भी कफ हो, जैसे कि बलगम वाली कफ हो या फिर ड्राई कफ हो, आप बेझिझक इसको पी सकते हो किसी भी मौसम में, चाहे वो ठंड की मौसम हो, गर्मी की मौसम हो या फिर बारिश की मौसम हो, आप इसको पी सकते हो। आपको अगर हाई शुगर की प्रॉब्लम है फिर भी आप इसको पी सकते हो। बजाज जैसी कफ सिरप में तो मतलब शुगर एडेड होता है, तो फिर इसलिए आप इसको बेझिझक पी सकते हो, ये इतना असरदार होता है। तो फिर फटाफट बनाना स्टार्ट करते हैं, और वीडियो को पसंद आने पे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो फिर हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ शैली एंड वेलकम बैक टू माई चैनल शैलीज वर्ल्ड। जिन लोगों को नहीं पता है उन लोगों को बता देती हूँ, इसको बोला जाता है बासा पत्र, मतलब बासका के पत्ते। इसको बंगाली में बोला जाता है बाशो पत्ता। ये सर्दी खांसी के लिए बहुत अच्छा होता है, बहुत असरदार होता है। हाँ, बच्चों के लिए सर्दी खांसी भगाने के घरेलू नुस्खे है, उसके ऊपर ऑलरेडी मेरा वीडियो है। इम्यूनिटी बूस्टर जो ड्रिंक है उसके ऊपर भी मेरा वीडियो है। आप अगर वो वाला वीडियो देखना चाहोगे तो फिर मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो ये वाला जो पत्ता है, यहाँ पे मैंने ली है 10 से 12 पत्ता, जिसको अच्छे से धो लिया है, और इसके साथ मैंने ली है थोड़ी सी अदरक, जिसको मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। इसके साथ साथ मुझे चाहिए हनी, और इसके साथ साथ अगर आपको हाई शुगर की प्रॉब्लम है तो फिर हनी को आप स्किप कीजिए, और उसके साथ साथ मुझे चाहिए ब्लैक पेपर पाउडर, जिसको मैंने घर में ही बनाया है। मार्केट में जो ब्लैक पेपर पाउडर मिलता है ना, उससे बेटर होता है घर में अगर आप पाउडर बनाओगे। और इसके साथ मैंने ली है ताल मिश्री का एक बड़ा टुकड़ा। आपको अगर फिर भी शुगर की प्रॉब्लम है तो फिर ताल मिश्री को भी आप स्किप ज़रूर कीजिए। तो यहाँ पे ताल मिश्री की बहुत सारे बेनिफिट्स है, उसके ऊपर बहुत सारे मेरे वीडियो है, और आप लोगों ने उस वीडियो पे मुझे बहुत सारा प्यार दिखाया। तो फिर नहीं देखा होगा वो वाला वीडियो तो फिर मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप लोग वो वीडियो चेक कर सकते हो। पत्ते को मैंने अच्छे से धो लिया है, और यहाँ पे गैस पे मैंने एक पैन चढ़ा लिया है, और गैस की स्विच को मैंने कर दिया है ऑन। तो मैंने यहाँ पे पत्ता ज़्यादा है, यहाँ पे मैंने 12 से 15 पत्ता यूज़ किया है, तो फिर इसलिए मैंने 3 गिलास पानी को यूज़ किया है। और अच्छे से पत्ते को धोकर आप लोग ज़रूर यूज़ कीजिएगा, क्योंकि पत्ते के पीछे ना कभी कभी कीड़े मकोड़ा लगा हुआ हो सकता है। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा पानी मुझे कम लग रहा था, तो फिर थोड़ा सा पानी मैंने और ऐड किया। लगभग 3 बड़े गिलास के समान इसमें पानी है। तो इससे बनाना मतलब 12 से लेकर 15 मिनट लगता है इसको रेडी होने में। फर्स्ट जो 5 मिनट है उसको ऐसे ही हम हाई फ्लेम में बॉईल होने के लिए छोड़ देते हैं। तो आप यहाँ पे तुलसी के पत्ते भी यूज़ कर सकते हो। तुलसी के पत्ते बहुत ज़्यादा असरदार है, बट मैंने यहाँ पे तुलसी के पत्ते नहीं यूज़ किया, क्योंकि जो तुलसी के पौधे हमारे घर में है उसको हम पूजा करते हैं, इसलिए उस तुलसी के पत्ते को हम यूज़ नहीं। 5 मिनट हो गया है, अब देखिए पानी का जो कलर है वो भी चेंज हो गया है। अब इस स्टेज में मैं ऐड कर रही हूँ जो कद्दूकस करके रखा था अदरक, उसको मैं अच्छे से मिला रही हूँ। और अभी इस पानी में थोड़ी सी बॉईल होने के बाद मैं ऐड करूँगी जो ताल मिश्री का जो टुकड़ा लिया था मैंने, ताल मिश्री। फिर अगर आपको हाई ब्लड शुगर की प्रॉब्लम है तो फिर प्लीज़ आप ताल मिश्री को भी स्किप ज़रूर कीजिए। और ताल मिश्री और जो हनी है ये बहुत अच्छा होता है सर्दी खांसी के लिए। तो फिर मैंने यहाँ पे नेक्स्ट ऐड की है जो घर में बनाया हुआ जो काली मिर्च का पाउडर है, वो मैंने ऐड किया है, अच्छे से मिला लिया है। और अभी हो गया है 12 मिनट, पानी का कलर पूरा चेंज हो गया है। ये जितनी भी एक्सट्रैक्ट निकालना बाकी था सब कुछ मिल गया है पानी के अंदर। पानी भी कम हो गया है, लगभग जितनी क्वांटिटी में आपने पानी लिया था ना, पूरा आधा के आधा हो गया है। तो इस स्टेज में मैं गैस की फ्लेम को कर देती हूँ ऑफ, और इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देते हैं। बट हाँ, पूरा के पूरा ठंडा बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि इसको थोड़ा सा गर्म ही पीना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, गले के लिए वो बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पे मैंने जो चीज़ें यूज़ किया है, जैसे कि अदरक हो गया, ये ताल मिश्री है, काली मिर्च है, यहाँ पे जो बासक के जो पत्ते हैं, ये सब कुछ होता है बहुत अच्छा सर्दी खांसी के भगाने के लिए। और इसके साथ साथ अगर आप हनी ऐड करोगे ना तो फिर इसका जो फ़ायदे है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पे मैं ये जो होममेड कफ सिरप है इसको एक कप में मैंने डाल दिया है, और इसमें मैंने ऐड किया है थोड़ी सी हनी को। अगर आपको हाई ब्लड शुगर की प्रॉब्लम है तो फिर प्लीज़ आप हनी को भी स्किप ज़रूर कीजिए। तो हनी बहुत अच्छा होता है सर्दी खांसी भगाने के लिए, इसका असर और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो लीजिए, यहाँ पे मेरा जो कफ सिरप है वो रेडी हो गया है, बहुत जल्दी बन जाता है, 12 से 15 मिनट के अंदर अंदर बन जाता है। आप अगर एडल्ट हो तो फिर इसको आधे कप के बराबर चाय की तरह जैसे हम पीते हैं ना, ब्लैक टी पीते हैं, वैसे आप पी सकते हो। और हाँ, अगर आपका बच्चा
2 साल से ऊपर है तो फिर आप उसको 2 से लेकर 3 चम्मच आप दे सकते हो। बट हाँ, उतना गर्मा गर्म आप मत दीजिए, थोड़ा सा उसको गुनगुना करके ज़रूर पिलाइए। तो इसको आप पीने से मतलब 1 से लेकर 2 दिन के अंदर अंदर ना, अगर दिन में आप 2 से लेकर 3 बार पियोगे तो फिर सर्दी खांसी तुरंत छूमंतर हो जाएगा, ऐसा मैं दावे के साथ बोल सकती हूँ। क्योंकि बचपन में जब भी मुझे सर्दी खांसी की प्रॉब्लम होती थी तो फिर मम्मी मुझे ये बना के पिलाती थी, तो ये बहुत ज़्यादा काम भी करता है। तो फिर वीडियो इतना ही। वीडियो को पसंद आने पर लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए और चैनल को तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिए, ठीक है।